अच्छे से, से आवाज़ आए जब अल्लाहिज तो की बारगाह से पैगाम आए ना एक दफ़ा तो हर चीज़ ख़त्म है फिर हर चीज़ ख़त्म बस फिर मस्जिद में जाना है क्या पता कि वो नमाज या वो अज़ान या वो सजता हमारा आखिरी सजता हो उसके बाद जिंदगी ना हो बाद के पछतावे से बेहतर है कि बंदा पहले ही अपने आप को दुरुस्त कर ले ये अचान सहाबा की राम है मौ से इतना खौफ ज़दा होते हैं कि हर वक्त खौफ इलाहे से होते रहते हैं जन्नत की बिशारतें भी हैं तो हमें तो कोई बिशारत तो ही नहीं हमें तो किसी ने सनत ही नहीं ली हमें तो किसी ने ये एतमान ही नहीं दिलाया कि भाई तू तो जन्नत है तो जन्नत में जाएगा कुछ भी नहीं, नहीं है हमारे पास तो फिर हम किस खुश फहमी में फिर रहे हैं आज हर बंदा जी ये मेरी ये मेरी है ये फलां जगह मेरी है ये फलां जगह मेरी हो जाती है ये फलां बिल्डिंग मेरे पास आ जाती है बस आज ना तेरी और मेरी के चक्करों में ना हमने अपनी दुनिया भी खराब कर ली है और अपनी आखरत भी खराब कर ली है हकीकत बात है और इस तेरी मेरी के चक्करों में ना हम बहुत आगे निकल गए हम अपने रिश्ते भी भूल जाते हैं हर चीज़ ख़त्म कर जाते हैं हजरत इतना मोसा दे सलात और सराथ की की में एक केस आया एक मामला आया जी ये दो भाई हैं ये दो फरीक हैं मतलब आमने सामने खड़े हैं तो और जैद ने दावा किया है कि फ़ला ज़मीन का टुकड़ा मेरा है और बकर ने दावा किया है कि ये ज़मीन का टुकड़ा मेरा है अब ये दोनों भाई हैं, ज़मीन बोल नहीं सकते तो हम फैसला करने से आजिज रहे हमसे फैसला नहीं हो पा रहा तो लिहाजा आपका है आप मेहरबानी फरमाएं इनका फैसला करते हैं हजरत सदर मसार आप उन दोनों भाइयों को और जितना भी लोग आए थे केस देकर मामला देकर उनको लेकर ना उसे ज़मीन के टुकड़े पर पहुंचे फिर वहाँ पर जाकर उन दो भाइयों से नहीं पूछा कि यह ज़मीन किसकी है बल्कि उसे ज़मीन को हुक्म दिया कि ऐ जमीन अल्लाह के हुक्म से मैं तुझे ये हुक्म देता हूँ कि तू बता जैद कहता है कि यह मेरी है बकर कहता है ये मेरी है लिहाजा तू बता कि तू इन दोनों में से किसकी है तो उस ज़मीन ने सबसे पहले सलाम किया आज जाना सलाम पेश किया सलाम पेश करने के बाद उसे ज़मीन ने कहा कि ऐ अल्लाह के कलीम जैद भी झूठा है बकर भी झूठा ना मैं इसकी हो ना मैं इसकी हो बल्कि दोनों को तैयार कहीं ये तैयारी करें ये दोनों मेरे हैं ठीक है ना ना मैं इसकी हूँ ना मैं इसकी हूँ बल्कि दोनों को कहो तैयारी करो तुम दोनों मेरे ज़मीन तो हमारी है नहीं हम जमीन के एक इंतकाल है जिसके बाद ज़मीन हमारी हो जाती है और एक इंतकाल है जिसके बाद हम ज़मीन के हो जाते हैं जब ज़मीन हमारी होती है वो हो इंतकाल आजी है जब इंतकाल के बाद हम ज़मीन के होते हैं वो इंतकाल दायनी है वो क़यामत तक रहेगा तो बताओ ना मेरे भाइयों दुनिया में रहते हुए हम अपने घर को सजाने के लिए उसको बनाने के लिए हर चीज़ का अहतमाम करते हैं कि घर यार बनाया हमने इसमें लाइटिंग होनी चाहिए अगर लाइटिंग नहीं होगी तो हम घर में रह नहीं सकते रोशनी का इंतज़ाम होना चाहिए तो ये घर जिसको तो बनाने के लिए हलाल और हराम की तमीज़ किए बगैर इतना बड़ा खड़ा कर जाता है और लाइटिंग आला से आला तो करवाता है और तेरी नीयत ये होती हो है तेरी ख्वाहिश ये होती है कि मेरा घर जगमगाता हुआ नज़र आए है तो ये तो आर्जी है कि पता नहीं कब हम यहाँ से चले जाए छूट जाए ये घर तो ये घर तो आर्जी है जिसको हम बनाने के लिए पता हैं कबर जो हमारा इंतज़ार कर वो हमारा दाय निखर है उसके लिए भी रोशनी का इंतज़ाम है हमारे पास कभी हमने ये भी सोचा है कि यार मरने के बाद हमारे साथ क्या होगा हर रोज़ इतना जनाजे से हम अपने कंधों पर उठा कर ले जाते हैं दफना के आ जाते हैं लेकिन हमें कोई अकल नहीं आती इस तरह की कि यार कल आज हम इसको उठा कर ले जा रहे हो सकता कल हमारी है कल हमारे भी पाई आ जाए कल हमें भी उठा कर ले जाए लेकिन ये देखें ना ये दुनिया का एक दस्तूर बन चुका है ये दुनिया का हमारी एक आदत एक तबीयत बन चुकी है कि जो मर्जी हो जाए अलामा साहब आप जो मर्जी कह लें जितना तकरीरें हम सुन लें जितना हम बाज़ुल नसीहत सुन लें जितना इबरतनाक हम वाकियात अपनी आंखों से देख लें तु जो मर्जी कर लो असी नहीं बोलो आप जो मर्जी कर लें जो मर्जी कह लें हमने अपनी बात से नहीं करना आप मरने वाला वाक्य देख लें लोग मान लें लेकिन जाने वाले कहते हैं हमने जाने बेवकूफ़ हैं जिधर से रोका जाता है उधर भागते हैं